यहाँ पिज्जा खाने आया है, इसके पैसे नहीं दूंगी मैं। नहीं, वो एक्चुअली नॉर्मली तो सुबह नाश्ता किए बिना घर से निकलने नहीं देती मम्मी। बट आज क्या हुआ ना, मेरी सुबह सुबह लड़ाई हो गई उनसे, क्योंकि वो मेरे पप्पी का ब्रेकफास्ट बनाने में बिजी थी। तो मेरा बनाया नहीं। मैंने पूछा कुत्ता ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमें, तो बोली कुत्ता। मेरे से रहा नहीं गया। सेल्फ रिस्पेक्ट नाम की भी कोई चीज होती ना, तो मैं बिना ब्रेकफास्ट किए। ठीक है, ये बाल कैसे है? बालों को कुछ मत कहना। वो बाइक से है ना, तो खराब हो गए। अभी बना लूंगा तो मस्त लगेंगे। कार नहीं है ना, मैंने डिसाइड कर रखा है। जिस दिन खरीदूंगा सीधा लैम्बोर्गिनी खरीदूंगा, स्पोर्ट्स कार। वो आने वाला है, प्लीज जल्दी बाल ठीक करके आप, बाकी मुझे वॉइस नोट भेज देना। व्हाट्सएप या टेलीग्राम, इंस्टाग्राम।